न्यूज 7 स्टिंग कफ सिरप स्लो पॉइजन प्रसारण प्रभाव मास्टरमाइंड सानो नेगी सहयोगी प्रशांत खेती को रिमांड नहीं पचराउचरा कर पुलिस पुईतला थाना निकट में 10,000 कफ सिरप नहीं कटकू बलांगीर जाउथबा बेले गिरफ कर पुलिस रिमांड ने अधिक पचराउचरा कर पुलिस एबे सुधा घटना गिरफ व्यक्ति संख्या 26 को वृद्धि पाई बलांगीर में बहु मात्रा रे कफ सिरप बिक्री को नहीं न्यूज 7 आरंभ करथिला स्टिंग ऑपरेशन यापर जनक पर जड़े पुलिस पंजा कसुंट मास्टरमाइंड सानो नेगी को 5 दिनिया रिमांड नहीं खोलताड़ कर सारी पुलिस।